बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ आरे के ऊपर लोग लोहार और तरखान जो हैं वो कैसे काम करते हैं और कितनी महारत के साथ, कितनी सफाई के साथ वो एक लकड़ी के तने को काट कर चीज़ें बना देते हैं और कितनी खूबसूरत चीज़ें जो हैं वो तैयार कर देते हैं। वो हमारी ज़िंदगी में कितना अहम किरदार अदा करते हैं। पुराने दौर में लोहार और तरखान का इंसानी ज़िंदगी में बहुत अहम किरदार था। इस वक्त टेक्नोलॉजी आने की वजह से इनके काम में काफ़ी कमी आ गई है, क्योंकि जब बर्तन टूट जाता है तो लोग प्लास्टिक का नया बर्तन ले आते हैं बजाय इसको मरम्मत करवाने के। लेकिन पुराने वक्तों में जब बर्तन ख़राब होता, टूटता, तो वो लोहार के पास ले जाते और उससे मरम्मत करवा लेते। लेकिन अब जो है वो टेक्नोलॉजी आ गई है, जदीद दौर आ गया है और लोग प्लास्टिक के बर्तन जो हैं उसको ज़्यादा तरजीह देते हैं और उसकी जगह पे नया बर्तन लेना पसंद करते हैं। तो इस वीडियो में हमने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई है कि वो लोहार तरखान भाई जो हैं वो किस तरह से दरख्त को काटते हैं, काटने के बाद इसको आसान तरीके से खूबसूरती के साथ एक पिकअप जो है उसके अंदर इसका फ़र्श तैयार करते हैं। तो आइए इस वीडियो में देखते हैं कि वो किस तरह से अपनी महारत का, अपने फ़न का मुजाहरा करते हैं और किस तरह से इसको तैयार।
दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगे तो भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और मेरी वीडियो को शेयर कर दें और साथ ही बेल आइकन बटन को प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियो आपको बआसानी मिल सके। आप सबका बहुत शुक्रिया, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान। शुक्रिया।